हे गाइस, वेलकम वंस अगेन टू एग्जाम्स कार्ड यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? गाइस, हमारी सीरीज चल रही है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की। इसमें हम जीके के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, इसका पार्ट 1 मैंने कल अपलोड किया था। ठीक है, काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला उस पर। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो उसको भी जाके देख लें। उसमें काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट मैंने क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। ठीक है, तो आज हम पार्ट 2 करेंगे इसका। ये सारे ही कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं क्वेश्चन। ये सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो आते हैं, रिपीट होते हैं, कई बार रिपीट हुए हैं। और ये क्वेश्चन कंफ्यूजिंग भी हैं थोड़े। हमें आते हुए क्वेश्चन भी हम गलत टिक कराते हैं कभी कभी, है ना। तो ये उस टाइप के क्वेश्चंस मैंने चूज किए हैं जिससे कि आप फ्यूचर में कभी इनको गलत ना करें। ठीक है, तो देखते हैं पहला क्वेश्चन। थॉमस कप इज एसोसिएटेड विथ विच ऑफ द फॉलोइंग स्पोर्ट। ठीक है, थॉमस कप किस स्पोर्ट से संबंधित है ये पूछ रहा है। हॉकी, बैडमिंटन, फुटबॉल या क्रिकेट। ठीक है, ये आपको बताना है। अगर आपको क्वेश्चन का आंसर आता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, ये वीडियो पॉज करके खुद से देख लेते हैं एक बार। करेक्ट आंसर इसका क्या है? इसका आंसर है बैडमिंटन। ठीक है, कई लोगों को कंफ्यूज होता है फुटबॉल और हॉकी में। ठीक है, तो आपको याद रखना है थॉमस कप किससे रिलेटेड है? बैडमिंटन से। कई बार ये क्वेश्चन गलत हो जाते हैं लोगों के। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है बेलूर मठ इज लोकेटेड एट। बेलूर मठ कहाँ पे लोकेटेड है ये आपको बताना है। वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश या तमिलनाडु। ठीक है, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है वेस्ट बंगाल। ठीक है, बेलूर मठ इज द हेडक्वार्टर ऑफ रामकृष्ण मठ या रामकृष्ण मिशन का हेडक्वार्टर था ये। ठीक है, और इसके बाद ये किसने फाउंड किया था? ये किया था स्वामी विवेकानंद जी ने, जो कि चीफ डिसिपाइल थे किसके? रामकृष्ण परमहंस के। ठीक है, इट इज लोकेटेड इन दी वेस्ट बैंक ऑफ हुगली रिवर। ये हुगली रिवर के किनारे बना हुआ है। ठीक है, कहाँ पे? बेलूर, वेस्ट बंगाल में। ठीक है, ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको ये भी पता होना चाहिए। बाकी और देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। विच स्टेट ऑफ इंडिया प्रोड्यूसेस द हाईएस्ट क्वांटिटी ऑफ जूट। तो जूट का प्रोडक्शन सबसे ज्यादा कहाँ होता है ये आपसे पूछ रहा है। बिहार, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल या झारखंड। बताइए अगर आपको आता है तो। देखिए, इसका करेक्ट आंसर है वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल में जूट का प्रोडक्शन सबसे ज्यादा होता है इंडिया में। चलिए, हु अमंग द फॉलोइंग इज नोन एज द फादर ऑफ सिविल सर्विसेज इन इंडिया। तो फादर ऑफ सिविल सर्विसेज इन इंडिया किसे कहा जाता है? सिविल सर्विसेज की शुरुआत किसने की थी ये आपको बताना है। लॉर्ड कॉर्नवालिस, लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग, लॉर्ड वेलेस्ली या लॉर्ड विलियम बेंटिक। ठीक है, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है लॉर्ड कॉर्नवालिस। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। द टर्म एनवायरमेंट स्टडीज, ई सीईआर एनवायरमेंट स्टडीज में सीईआर क्या होता है ये आपको बताना है। सर्टिफाइड इमिशन रिडक्शन, कैप्ड इमिशन रिपोजिटरी, सर्टिफाइड इमिशन रिपोजिटरी या कैप्ड इमिशन रिडक्शन। ये आपको बताना है। इसका जो करेक्ट आंसर हुआ सर्टिफाइड इमिशन रिडक्शन। ठीक है, सीईआर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एन एग्जांपल ऑफ फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन चैनल इज। फुल डुप्लेक्स का एग्जांपल पूछ रहा है। ठीक है, तीन तरह के चैनल्स होते हैं, एक सिंपलेक्स, एक हाफ डुप्लेक्स, एक होता है फुल डुप्लेक्स। तो फुल डुप्लेक्स का एग्जांपल आपसे पूछ रहा है, क्या है? रेडियो ब्रॉडकास्टिंग, टेलीविजन ब्रॉडकास्टिंग, वॉकी टॉकी या टेलीफोन कॉन्वर्सेशन। ठीक है, ये आपको बताना है। तो उसका जो करेक्ट आंसर है वो फुल डुप्लेक्स का एग्जांपल होता है टेलीफोन कॉन्वर्सेशन। ठीक है, ये होता है फुल डुप्लेक्स। अच्छा, आपको यदि नहीं पता है सिंपलेक्स, हाफ डुप्लेक्स या फुल डुप्लेक्स क्या होता है, उसके बारे में आपको बता देता हूँ। देखिए, सिंपलेक्स कॉन्वर्सेशन वो होती है जिसमें सिर्फ एक ही व्यक्ति अपनी बात को कम्युनिकेट करता है, सामने वाले की तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आता है। जैसे आपने कीबोर्ड पे कुछ भी टाइप किया, ठीक है, आपने कम्युनिकेट किया कुछ भी, तो कीबोर्ड को कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा। या एक और एग्जांपल है इसका, ब्रॉडकास्टिंग जब हम करते हैं, ठीक है, जैसे टीवी पे ब्रॉडकास्टिंग होती है, तो वहां से ही जो भी इंफॉर्मेशन आती है, अपन उसको रिप्लाई नहीं दे सकते। ठीक है, वो होता है कम्युनिकेशन। कैसा होता है वो? सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन कहलाता है। ठीक है, हाफ डुप्लेक्स क्या होता है? जैसे वॉकी टॉकी आपने देखा होगा मूवीज में, ज्यादातर आर्मी एरियाज में यूज होता है वॉकी टॉकी, कि पहले एक तरफ से कोई बोलता है, फिर उसको ओवर करता है, देन दूसरी तरफ से व्यक्ति बोलता है। ठीक है, तो वन वे कम्युनिकेशन होता है, लेकिन एक एक करके आप उसमें बोल सकते हैं। ठीक है, और फुल डुप्लेक्स क्या होता है कि एट ए टाइम दोनों व्यक्ति बोल सकते हैं। जैसे अपन टेलीफोन पे अपन बात करते हैं, आप भी बात कर सकते हो, सामने वाला ही बात करता है एट अ सेम टाइम। ठीक है, तो वो होता है फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन। तीन तरह के होते हैं, आपको तीनों पता होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। डैश इज नॉट अ ट्रिब्यूटरी ऑफ रिवर गंगा।
तो रिवर गंगा की सहायक नदियां इनमें से कौन सी नहीं है, ये आपको बताना है। नहीं है, ठीक है, यमुना, गोमती, कोसी या मानस। ठीक है, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है मानस नदी गंगा की सहायक नदी नहीं है। मानस नदी किसकी है? ब्रह्मपुत्र की। मानस नदी इज अ ट्रिब्यूटरी ऑफ ब्रह्मपुत्र रिवर। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। मिराजेस आर फॉर्म प्राइमरी ड्यू टू डैश ऑफ लाइट। मिराजेस जो बनती हैं वो किसके कारण बनती है? ठीक है, रिफ्लेक्शन, डिफ्यूजन, रिफ्रैक्शन या स्कैटरिंग, ये आपको बताना है। साइंस का क्वेश्चन है। देखिए, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है रिफ्रैक्शन। रिफ्रैक्शन के कारण बनते हैं मिराजेस। मिराजेस होती क्या है ये देख लेते हैं। मिराज इज एन ऑप्टिकल फिनोमिनन विच क्रिएट्स एन इल्यूजन। ये एक तरीके का भ्रम पैदा करता है मिराज। क्या, किस चीज का भ्रम? कि अपन को दूर से लगता है कि कहीं पे पानी पड़ा हुआ है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। वो ऐसा क्यों होता है? कई बार आप देखे होंगे हाईवे पे जाते हैं अपन जब गाड़ी से, तो कई बार लगता है दूर कहीं रोड पे पानी पड़ा हुआ है, लेकिन जब पास जाते हैं तो लगता है कि पानी नहीं है वहां पे। तो वो किस कारण होता है? रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के कारण होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सॉल्ट सत्याग्रह इन तमिलनाडु वॉज लेड बाय। तो सॉल्ट सत्याग्रह जो गांधी जी ने चलाया था, उसका तमिलनाडु में वो किसने लीड किया था, ये आपसे पूछ रहा है। सी राजगोपालचारी, के कामराज, पोट्टी सिरिमल्लू, सी सुब्रमण्यम। ठीक है, ये आपको बताना है ऑप्शंस। आंसर इसका सी राजगोपालचारी। ठीक है, सी राजगोपालचारी अ क्लोज एसोसिएटिव ऑफ गांधी लेड द मार्च विद विच हैड क्लोज टू 150 वॉलंटियर्स। मतलब लगभग 150 वॉलंटियर्स में इन्होंने साथ इनका साथ दिया था। ठीक है, और सारे के सारे वॉलंटियर्स कहाँ कहाँ से थे? वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के थे। और ये कब हुआ था ऐसा? ये हुआ था अब 13 अप्रैल 1930 में। ठीक है, 1930 में सॉल्ट सत्याग्रह हुआ था। तो उसका तमिलनाडु का जो लीड थी वो किसने की थी? सी राजगोपालचारी। ठीक है, एस्केप की जो होता है कीबोर्ड में, उसका क्या काम होता है पूछा है। एस्केप की इन विंडो कीबोर्ड इज नॉट यूज टू, किस लिए यूज नहीं किया जाता? ठीक है, क्लोज अ डायलॉग बॉक्स, डायलॉग बॉक्स को क्लोज करने के लिए काम आता है। हाँ, सब आता है, सही बात है। रन अ सिलेक्टेड कमांड, इसको देखते हैं अभी। कैंसिल अ कमांड, किसी भी कमांड को कैंसिल करने के लिए काम आता है। हाँ, आता है। क्लोज अ सिलेक्टेड ड्रॉप डाउन लिस्ट, तो कोई भी ड्रॉप डाउन लिस्ट अगर आपने खोल रखी है उसको क्लोज करने के लिए काम आता है एस्केप। हाँ जी, ये भी ठीक है। तो ये तीनों इसके फंक्शन है एस्केप की के। इसके अलावा ये नहीं है, रन अ सिलेक्टेड कमांड। ठीक है, तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? रन अ सिलेक्टेड कमांड। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यरवदा जेल इज इन, यरवदा जेल कहाँ पे है आपको बताना है। मुंबई, पुणे, गोवा या नागपुर। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर है पुणे। पुणे में है यरवदा जेल। देख लेते हैं इसके बारे में, थोड़ा डिटेल पढ़ते हैं। यरवदा जेल इज नोटेड हाई सिक्योरिटी जेल इन यरवदा, पुणे महाराष्ट्र। पुणे महाराष्ट्र में पड़ती है, हाई सिक्योरिटी जेल है। दिस इज द लार्जेस्ट जेल इन द स्टेट ऑफ महाराष्ट्र। ये लार्जेस्ट जेल है महाराष्ट्र की। ऑल्सो वन ऑफ द लार्जेस्ट प्रिजन्स इन साउथ एशिया, और पूरे साउथ एशिया में भी सबसे बड़ी है ये। ठीक है, वन ऑफ द लार्जेस्ट है। ठीक है, लगभग लगभग 500 इसमें कैदी रह सकते हैं। ठीक है, और इसके बारे में और देखते हैं। और काफी सारे जो फ्रीडम फाइटर्स थे उनको यरवदा जेल में रखा जाता था। जैसे कि महात्मा गांधी को रखा गया था, जवाहरलाल नेहरू को रखा गया था। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। अगर आपको क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लग रहे हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें, लाइक किए बगैर नहीं जाना है। ठीक है, फ्री में कोई चीज नहीं देखनी कभी भी, लाइक जरूर करें और शेयर करें जितना ज्यादा हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ। डैश इज द कैपिटल ऑफ मिजोरम। मिजोरम की कैपिटल पता है आपको? शिलोंग है, आइजवाल है, करावती है, इम्फाल है। देखिए, 7 सिस्टर जो स्टेट्स हैं अपने नॉर्थ ईस्ट इंडिया की, उसमें काफी कंफ्यूजन होता है हमको, है ना। उनकी स्टेट्स की कैपिटल कई बार याद नहीं रहती है। ठीक है, तो देख लेते हैं इनकी कैपिटल एक बार। मिजोरम की तो है आइजवाल। ठीक है, आइजवाल। अरुणाचल प्रदेश की होती है ईटानगर है। ठीक है, असम की है गुवाहाटी, नागालैंड की कोहिमा, मणिपुर की इम्फाल, मेघालय की शिलोंग है, त्रिपुरा की अगरतला है, और मिजोरम की आइजवाल। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप अगर आपको लेना है तो। ठीक है, ले लिया आपने स्क्रीनशॉट। चलिए आगे बढ़ते हैं। विच बॉक्सर इज निकनेम्ड द रियल डील, ये तो कल हो गया था। इवेंडर होलीफील्ड इनका आंसर है ना, रिपीट हो गया क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। इन ह्यूमन बॉडी वर्टिब्रेट आर पार्ट ऑफ, वर्टिब्रे किसका पार्ट होता है ह्यूमन बॉडी में?
इंटेस्टाइन, लीवर, स्पाइनल कॉर्ड या ब्रेन? ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर वो है स्पाइनल कॉर्ड। स्पाइनल कॉर्ड में होता है वर्टिब्रे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, डैश इज नॉट रिलेटेड टू गैसेस। अच्छा, गैस से रिलेटेड कौन सा, ये 4 लॉ दिए हुए हैं इसमें से कौन सा गैस से रिलेटेड नहीं है? बॉयल्स लॉ, जूल्स लॉ, एवोगाड्रो लॉ या चार्ल्स लॉ? ठीक है, एवोगाड्रो लॉ। चलिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो है जूल्स लॉ। जूल्स लॉ किससे संबंधित है? जूल्स लॉ इज अ मैथमेटिकल डिस्क्रिप्शन ऑफ द रेट एट विच रेजिस्टेंस इन अ सर्किट कन्वर्ट्स इलेक्ट्रिक एनर्जी इनटू हीट एनर्जी। ठीक है, तो हीट से संबंधित है जूल्स लॉ। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, which of the following is not a renewable source of energy? renewable source of energy इनमें से कौन सा नहीं है? सोलर, विंड, ओशियन वेव्स या कोल? ठीक है, ये आपको बताना है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है कोल। कोल एक रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी नहीं है। कोल्स इज क्लासिफाइड एज नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स बिकॉज इट टेक्स मिलियंस ऑफ ईयर्स टू फॉर्म, क्योंकि कोल को बनने में ही काफी सारे बहुत समय लगता है। ठीक है, काफी साल लग जाते हैं इसको बनने में, तो इसलिए इसको रिन्यू नहीं किया जा सकता। ठीक है, एक बार जल गया तो जल गया। चलिए नेक्स्ट है, अ सीरियल पोर्ट कैन, जो सीरियल पोर्ट होती है वो क्या कर सकती है? ओनली ट्रांसफर इंफॉर्मेशन फ्रॉम अ हार्ड ड्राइव, एक हार्ड ड्राइव से इंफॉर्मेशन ट्रांसफर कर सकती है। ओनली ट्रांसफर इंफॉर्मेशन टू द हार्ड ड्राइव, तो हार्ड ड्राइव के अंदर इंफॉर्मेशन ट्रांसफर हो सकता है सीरियल पोर्ट के द्वारा, या ट्रांसफॉर्मेशन इनटू इंफॉर्मेशन बोथ टू एंड फ्रॉम अ हार्ड ड्राइव, मतलब हार्ड ड्राइव से ले भी सकते हैं और हार्ड ड्राइव को दे भी सकते हैं इंफॉर्मेशन। नीदर ट्रांसफर नॉर इंफॉर्मेशन नॉर टू हार्ड ड्राइव। ठीक है, ना उससे हम ले सकते हैं ना दे सकते हैं हार्ड ड्राइव में। ठीक है, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ट्रांसफर इंफॉर्मेशन बोथ टू एंड फ्रॉम अ हार्ड ड्राइव। ठीक है, तो जो इस सीरियल पोर्ट मतलब जैसा आपका डाटा केबल होता है ना, उसी टाइप का होता है। ठीक है, तो डाटा केबल अगर आप लगाते हैं हार्ड ड्राइव में, तो उससे आप डेटा ले भी सकते हैं हार्ड ड्राइव से और हार्ड ड्राइव में सेंड भी कर पाते हैं, है ना, दोनों काम कर सकते हैं ना। इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? बोथ टू एंड फ्रॉम अ हार्ड ड्राइव। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, द इंस्ट्रूमेंट यूज टू एग्जामिन अ पर्सन डाइजेस्टिव ट्रैक्ट। ठीक है, एक पर्सन का डाइजेस्टिव ट्रैक्ट को एग्जामिन करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है? ठीक है, अगर उसके पेट में कोई खराबी है, ठीक है, उसको चेक करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज किया जाता है, ये पूछ रहा है। ऑस्किलोस्कोप, माइक्रोस्कोप, एंडोस्कोप या रेडियोग्राफ? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है एंडोस्कोप का यूज किया जाता है। अगर आपका डाइजेस्टिव ट्रैक खराब है, डाइजेस्टिव सिस्टम अगर आपका खराब है, आपके छाले हैं कहीं मतलब पेट में या चेस्ट में, ठीक है, तो उसको चेक करने के लिए क्या यूज करते हैं हम? एंडोस्कोप। ठीक है, एंडोस्कोपी भी करते हैं, जैसे आपने सुना होगा एंडोस्कोपी होती है उन पर्सन की जिनको पेट से रिलेटेड समस्या रहती हैं। ठीक है, चलिए उनका सही से खाना पचता नहीं है, उनको ये प्रोसेस से गुजरना पड़ता है एंडोस्कोपी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। सॉरी, देखिए, डैश इज नॉट एन एग्जांपल ऑफ रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट का एग्जांपल नहीं है। ट्विंकलिंग इफेक्ट्स ऑफ स्टार, जो स्टार्स ट्विंकल करते हैं, ठीक है, उसको रिफ्रैक्शन के कारण होता है या नहीं, ये आपको बताना है। मिराजेस, मिराजेस तो मैंने आपको बताया, मिराजेस बनती है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के कारण। ठीक है, तो ये तो सही है। चलिए, लेटरल इन्वर्जन या बेंडिंग ऑफ लाइट व्हाइल पासिंग थ्रू अ मीडियम। ठीक है, ये 4 इसके ऑप्शन है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है लेटरल इन्वर्जन। ठीक है, लेटरल इन्वर्जन के कारण नहीं होता है। ठीक है, लेटरल इन्वर्जन क्या होता है देख लेते हैं। देखिए, lateral inversion is the reversal of mirror image where the right side of the object appears to the left side behind the mirror। देखिए, एक ये एग्जांपल दिया हुआ है, ये है लेटरल इन्वर्जन का एग्जांपल। मतलब अगर आप मिरर में देखते हैं, अपना राइट हैंड ऊपर करेंगे तो मिरर में कैसा दिखेगा, क्या आपने लेफ्ट हैंड ऊपर किया हुआ है। ठीक है, तो इसको कहते हैं लेटरल इन्वर्जन। तो ये रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के कारण नहीं होता है। ठीक है, तारों का टिमटिमाना होता है, मिराजेस फॉर्म होती है, वो होता है, और बेंडिंग ऑफ लाइट फ्रॉम व्हाइल पासिंग वन मीडियम टू अदर। ठीक है, तो ये सब रिफ्लेक्शन के कारण होता है, लेटरल इन्वर्जन इसके कारण नहीं होता है। ठीक है, ये थे आज के हमारे टॉप 20 क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे सारे। आपको भी वीडियो अगर इंपॉर्टेंट लगी हो, महत्वपूर्ण लगी हो, अपने एग्जाम्स के रिलेटेड लगी हो, तो प्लीज इसको लाइक जरूर करें। ठीक है, शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके,
और सब्सक्राइब किए बगैर नहीं जाना है, सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे चैनल पे पहली बार आए तो। ये टेलीग्राम चैनल है, इसको आप ज्वाइन कर लें। इसी तरह की और भी इंफॉर्मेशन और भी स्टैटिक जीके के फैक्ट्स वहाँ पे अपलोड होते रहते हैं, ठीक है, तो इसको भी आप ज्वाइन कर लें। चलिए मिलते हैं कल नेक्स्ट क्लास में। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।